Hello, enthusiastic learner of class 12. Welcome again to a new chapter, that is Indian Economic Development Chapter 5. All the four chapters of this Indian Economic Development already uploaded in the same channel. Please watch that all, then start watching this chapter 5. Okay, so let's get started. The chapter name is Human Capital Formation in India. So these are the topics which we are going to cover in this chapter. That is, first we will discuss about introductions, physical capital and human capital, then comparison between the physical capital and human capital. This will be what your first part we will discuss. Then next one, meaning of human capital formation, sources of human capital formation, human capital and economic growth, importance or role of human capital formations, problems of human capital formations, human capital and human development, human capital formation in India, in great prospect, then education sector in India, education achievement in India, future prospect in educational sector like education for all, gender equity and higher education. This is all the topics we will cover in this chapter. These are the topics we will do once. Please go through this all what we are going to complete it. Right? Then let's get started. After studying this chapter, what we will understand, what we will come to know. First is that after studying this chapter, we will come to know like what? Understand the concept of human resources, what is human resources and what is human capital formation and what is human development, we will understand clearly. Already in the class 10th, when resources and development chapter you are studying in class geography, then there your teachers might have discussed with you that human resources, the concept of human resources you have studied there in class 10th. Anyway, we will recall it again in the class 12th, that is human resources, human capital formation and human development you will understand. Then you will understand the link between investment in human capital and economic growth and human development. The link between investment in human capital, just investment in the sense how in the formation of human capital, how we are investing and how it is related to economic growth and how it is related to the human development. This is all the link between these three we will understand, right? And then have understood the need for government spending on education and health. That means how much a state government or a central government, how much rupees they are spending on human capital formations, like education and health are the important objects in the human capital formations. How government, state government and central government is spending, that also we will see. Then what? Have learned about the states of India's educational attainment. That means we will see that there are the states which are there in our country, how they are attaining or how they are performing in educational sectors, that we will look after. Over these four points and out of these, we will learn many things, right? So let's start it. Human resources are the vital form, the point of view of economic development in the world. In the modern world, all the planners believe that the building of strong nation depend upon the development of people and the organization of human activity. In this resource is developed properly, it can do wonder. The development of human resources means increase in the quality of human being, which helped in the process of growth and development of the economy. ये चैप्टर को जस्ट मैं करने से पहले आपको एक एग्जाम्पल लेना चाह रहा हूँ. तो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन. लेट्स से दिस इज अ कंट्री. ये क्या है? एक कंट्री है. ये कंट्री के अंदर मान लो कि 10 लोग रह रहे हैं. कितने लोग हैं? टोटल 10 ही लोग हैं. कौन? ये कंट्री में कितने हैं? 10 लोग हैं. ये 10 लोगों में से दो ही लोग काम कर रहे हैं. कितना? दो ही लोग काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं. बाकी सब क्या कर रहे हैं?
बाकी जो आठ लोग हैं वो आठ लोग क्या कर रहे हैं, सिंपली बैठे हुए हैं। अभी ये समझना है कि ये दो लोग क्या है, इस कंट्री के क्या है, कैपिटल है। मतलब ये लोग काम कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं, प्रोडक्शन जो भी ये आठ लोगों की या दस लोगों की रिक्वायरमेंट है, डेली रिक्वायरमेंट है, ये दो ही लोग उसमें ऊपर काम कर रहे हैं। आप मान लो हमारी जो डेली रिक्वायरमेंट है, खाना, कपड़ा, घर, सैनिटेशन फैसिलिटी से लेकर एजुकेशन से लेकर हेल्थ से लेकर साबुन से लेकर हर वो चीज है, सिर्फ ये दो ही लोग बना रहे हैं और बाकी दस लोग, मतलब ये दोनों को मिला के दस लोग इसको कंज्यूम कर रहे हैं। अभी समझो इस कंट्री का डेवलपमेंट रेशियो क्या होगा, डेफिनेटली जितना कमा रहे हैं उससे ज्यादा खा ले रहे हैं। अभी ऐसा होता कि इस कंट्री के दस लोग काम करते, मतलब दस के दस लोग काम करते, तो वो अपनी जो कंजप्शन है वो तो कमा लेते, एंड देन जो सरप्लस अमाउंट ऑफ प्रोडक्शन इस कंट्री की होती, इसको दूसरे कंट्री में बेच के ये कंट्री पैसा कमा के जल्द से जल्द डेवलप हो सकती है। अब जितने भी कंट्री हैं हमारे वर्ल्ड में, डेवलपमेंट के क्राइटेरिया से देखा जाए तो हर वो कंट्री ऐसे ही डेवलप होता है, अपने कंट्री से अबंडेंस रिसोर्सेस को यूज करते हुए वो फाइनल गुड्स को बनाते हैं और अपने कंट्री में कंज्यूम करने के साथ साथ उसको दूसरे कंट्री में एक्सपोर्ट करते हैं और क्या करते हैं, पैसा कमाते हैं, जिसको हम बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कमाते हैं और कंट्री मैक्सिमम जल्द से जल्द डेवलप होती है। आप समझ रहे हो ना ये बात को? तो वैसे ही ये लोग जो आठ हैं, आप मान लो ये आठ लोग क्या हैं, काम करने लायक नहीं है, इसीलिए तो काम नहीं कर रहे हैं। काम करने लायक होते तो काम तो करते ही, नहीं तो ये दो लोग इन लोगों से काम करवाते। जब तक ये काम करने लायक नहीं है तब तक हम इनको बोलेंगे ह्यूमन रिसोर्सेस, मतलब ये क्या है, रिसोर्सेस है, ये ह्यूमन कैपिटल बने नहीं है। जब तक दिस पीपल्स आर नॉट स्किल्ड, मतलब काम करने का योग्य ना हो जाए, वो काम इनको नहीं, दैट मीन्स काम जब तक इनको नहीं आता है तब तक हम इनको ह्यूमन रिसोर्सेस ही बोलेंगे। जब तक इनको अच्छे से खाना पीना हेल्थ मेडिकल फैसिलिटी ट्रेनिंग ये सब देके जब डेवलप कर देंगे, जब काम करने लायक हो जाएंगे, तब हम बोलेंगे कि दिस पीपल्स बिकम्स व्हाट, ह्यूमन कैपिटल। जब 10 के 10 काम करने लगेंगे दिस 10 आर नोन एज ह्यूमन कैपिटल, और जब काम नहीं करेंगे ये 8 को हम क्या बोलेंगे, ह्यूमन रिसोर्सेस बोलेंगे। आई होप आप लोगों को इसमें से क्लियर हुआ होगा व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेस एंड ह्यूमन कैपिटल। तो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा देखते हैं क्या है। अब देखो मीनिंग ऑफ ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन इज दैट ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन मीन्स द डेवलपमेंट ऑफ एबिलिटी एंड स्किल्स अमंग द पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री व्हिच आई सेड इन द एग्जांपल। द सेम थिंग कम्स हियर। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन का मीनिंग क्या होता है, वो जो लोग हैं, जो आठ लोगों की बात हम किए थे, उनके अंदर एबिलिटी एंड स्किल्स को हम डेवलप करें, क्या कंट्री की जो पॉपुलेशन है उनकी एबिलिटी और स्किल को हम डेवलप करें, क्या प्रोडक्शन के लिए या कोई भी वो काम करने लायक बन जाए, उसको हम बोलेंगे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, राइट। देन नेक्स्ट आपका आता है, हम देखते हैं कि ये जो फिजिकल कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल क्या है। अभी ये थोड़ा देखना, इंट्रोडक्शन तो हमने कर लिया, फिजिकल कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल क्या है इसके बीच में हम थोड़ा व्हाट कंपैरिजन कर लेते हैं, क्योंकि आप देखना आपको ह्यूमन कैपिटल क्या है समझ में तो आ गई, ये फिजिकल कैपिटल क्या है हमने क्लास 9th में वैसे पढ़े थे, तो फिर भी यहाँ पे थोड़ा रिकॉल कर लेते हैं, राइट। देखना द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ ए कंट्री, द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ ए कंट्री इज पॉसिबल ओनली व्हेन देयर इज अ ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ फिजिकल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज। आप अभी समझ रहे हो जो एग्जाम्पल का कितना मतलब निकल के आ रही है, वो एग्जाम्पल में भी हमने देखा था। एक कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट तब पॉसिबल है जब उसके ह्यूमन कैपिटल और फिजिकल, सॉरी ह्यूमन रिसोर्सेस और फिजिकल रिसोर्सेस की ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो, मतलब बात की खाल निकाल दें, निचोड़ के, नींबू को निचोड़ के पानी निकाल दें, तब जाके डेवलपमेंट होती है। वैसे ही चीजें यहाँ पे हैं, फिजिकल रिसोर्सेस और ह्यूमन रिसोर्सेस की जब तक हम क्या बोलते हैं ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करने लेते नहीं होता है, तो वो कंट्री का डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है। उसके बाद आप देखना फिजिकल कैपिटल क्या है।
It includes all those inputs which are required for further productions like plant, machinery, factories, building, raw material, etc. That means जो physical है, मतलब physical चीजें, जैसे plant हो गया, आप मान लो आपके जो instrument हो गए agriculture sector में, वो सब भी physical capital में गिने जाएंगे. बात समझ रहे हो? Physical capital is needed to make use of physical resources. Physical capital जरूरत है क्या? Physical resources को convert करने के लिए. अभी देखो जैसे ट्रैक्टर है, वो क्या होगा? फिजिकल कैपिटल होगा, क्योंकि फिजिकल रिसोर्सेज जैसे हमारी जमीन है, उसको हमको क्या करना है, कन्वर्ट करना है, मेक यूज ऑफ फिजिकल रिसोर्सेज को यूज करना है, तो हमको फिजिकल कैपिटल परचेस करनी है. जैसे ट्रैक्टर हम फिजिकल कैपिटल हो गया, तो फिजिकल रिसोर्सेज हमारी जमीन हम बोल सकते हैं. इट्स एक्यूमुलेशन इज क्वाइट इंपॉर्टेंट फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ कंट्री. द ओनरशिप ऑफ फिजिकल कैपिटल इज आउटकम ऑफ द कॉन्शियस डिसीजन ऑफ द ओनर. मतलब जब तक फिजिकल कैपिटल का आउटकम क्या होगा, जब कॉन्शियस डिसीजन एक ओनर लेता है कि नहीं मुझे अभी क्या करना है, प्रोडक्शन को बढ़ाना है तो मुझे कैपिटल्स की यूज करनी है, राइट? नहीं करेंगे तो रिसोर्सेज कन्वर्ट नहीं हो पाएंगे. द एंटरप्रेन्योर प्रोसेस नॉलेज टू कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड rate of return to raise the investment and the rationally decides which one of the investments should be made. अभी बात समझो कि इतना छोटा सा जमीन मेरे पास होता, ये छोटे जमीन में मुझे तीन लोग काम करने से प्रोडक्शन हो जाती है, तो मैं यहाँ पे ट्रैक्टर खरीद के क्या करूंगा? तो यहाँ पे जो ओनर है, that person have to think that ये कितना मुझे जो इसका आउटपुट होगा मेरे इन्वेस्टमेंट से ज्यादा होगा कि नहीं होगा, वो डिसाइड करना. उनके पास जमीन डेफिनेटली बड़ा सा होना चाहिए, जिसमें ट्रैक्टर से प्रोडक्शन करेंगे तो क्या होगा, डेफिनेटली उनको आउटपुट ज्यादा मिलेगा. बात समझ रहे हो? उसके बाद आप देखना, द फिजिकल कैपिटल फॉर्मेशन इज मेनली एन इकोनॉमिक एंड टेक्निकल प्रोसेस. फिजिकल कैपिटल फॉर्मेशन क्या है? इकोनॉमिक, टेक्निकल. अभी कंट्री के टेक्नोलॉजी आपको वो फिजिकल कैपिटल मिलेगा ही नहीं, मतलब मशीनरी बनाने के लिए जो मशीन चाहिए, जो टेक्नोलॉजी चाहिए, वो आपकी कंट्री में नहीं होगा, टेक्निकल नहीं होगी, तो कभी भी डेवलपमेंट नहीं होना, वो कंट्री में तो मिलना ही नहीं है. तो यहाँ पे लास्ट पॉइंट में क्या है, तो फिजिकल कैपिटल फॉर्मेशन इज मेनली एन इकोनॉमिक एंड टेक्निकल प्रोसेस. एंड देन हम आते हैं ह्यूमन कैपिटल. ह्यूमन कैपिटल क्या है? इट रेफर्स टू द स्टॉक ऑफ स्किल, एबिलिटी, एक्सपर्टाइज, एजुकेशन एंड नॉलेज एम्बॉडीड इन द पीपल. एक आदमी के अंदर एबिलिटी होना है, स्किल होना है, एजुकेशन होनी है, नॉलेज होनी है, देन हम उसको ह्यूमन कैपिटल बोलेंगे. नहीं तो उसको हम क्या बोलेंगे? ह्यूमन रिसोर्सेस बोलेंगे. बात समझ लो. ह्यूमन कैपिटल इज नीडेड टू मेक इफेक्टिव यूज ऑफ फिजिकल कैपिटल. आप मान के चलो एक इंजीनियर क्या है? ह्यूमन कैपिटल. एक डॉक्टर क्या है? ह्यूमन कैपिटल है. अभी बताओ जो इंजीनियर की पढ़ाई कर रहा है वो क्या है? वो ह्यूमन रिसोर्सेस है, वो ह्यूमन कैपिटल नहीं है, ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट नहीं हुआ है. डॉक्टर जो मेडिकल की तैयारी कर रहा है वो क्या है? वो ह्यूमन रिसोर्सेस है. ह्यूमन कैपिटल में कब वो कन्वर्ट होगा? जब उसके पास वो स्किल एंड एबिलिटी आ जाएगी. बात समझ रहे हो? देयर इज अ नीड ऑफ इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन कैपिटल टू प्रोड्यूस मोर ह्यूमन कैपिटल आउट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेस. हमको ह्यूमन कैपिटल नीड टू इन्वेस्टमेंट ह्यूमन कैपिटल टू प्रोड्यूस मोर ह्यूमन कैपिटल आउट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज. ह्यूमन रिसोर्सेज ह्यूमन कैपिटल को फॉर्मेशन करने के लिए हमको और ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है. वो क्या है, हम आगे इस चैप्टर में डिस्कस करें. Societies need sufficient human capital in the form of competent people who have themselves been educated and trained as professors and other professionals. अब देखो, बहुत सारे human capital हम देख, society needs more sufficient human capital in the formation of competent. अब समझो, इतने human capital हमको जरूरी है, human resources को human capital में convert करने के लिए हमको sufficient human capital की जरूरत है. क्योंकि जैसे प्रोफेसर हो गए और इंजीनियर्स को पढ़ाने के लिए इंजीनियर प्रोफेसर्स हो गए, ये सब क्या ह्यूमन कैपिटल ही तो है. ह्यूमन रिसोर्सेस को ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट कर रहे हैं. इन अदर वर्ड, वी नीड गुड ह्यूमन कैपिटल टू प्रोड्यूस अदर ह्यूमन कैपिटल, सेज डॉक्टर इंजीनियर, जो मैं एग्जाम्पल आपको अभी दिया. समझ रहे हो ना बेटा? दिस इज नेक्स्ट इज वॉट. अ कंट्री कैन टर्न फिजिकल रिसोर्सेस लाइक लैंड इन टू फिजिकल कैपिटल लाइक फैक्ट्रीज. फिजिकल एक दैट मान समझो, जमीन है, जमीन को, जमीन क्या है? हमारा फिजिकल कैपिटल है.
देखो जब उसका डायरेक्ट यूज होगा तो फिजिकल कैपिटल ही होगा। फिजिकल कैपिटल में उसको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको फैक्ट्रीज करना पड़ेगा। फिजिकल रिसोर्सेस क्या है, जमीन है जो मैंने पहले आपको बताया था, उसको हमको कैपिटल में कन्वर्ट करने के लिए, फिजिकल कैपिटल में कन्वर्ट करना है क्या है, फैक्ट्रीज टाइप का। सिमिलरली इट कैन ऑल्सो टर्न ह्यूमन रिसोर्सेस लाइक स्टूडेंट इन टू द ह्यूमन कैपिटल लाइक इंजीनियर एंड डॉक्टर। बोथ द फॉर्म ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन आर आउटकम्स ऑफ कॉन्शियस इन्वेस्टमेंट डिसीजंस। मतलब इसको हम बोलते हैं कॉन्शियस इन्वेस्टमेंट डिसीजंस। आपको पूछा जाएगा व्हाट डू यू मीन बाय द कॉन्शियस इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, दैट यू कैन राइट लाइक दिस। देन नेक्स्ट कंपैरिजन बिटवीन फिजिकल कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल। अभी देखो फिजिकल कैपिटल क्या है, फिजिकल कैपिटल इज टेंजेबल एंड कैन बी इजिली सोल्ड इन द मार्केट। अभी ट्रैक्टर है, मशीन है, ये सब हम मार्केट में बेच सकते हैं। इट डेप्रिशिएट विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसे टाइम बीतते जाएगा डेप्रिशिएट होते जाएगा। इट मोर व्हाट इट इज मोर मोबाइल बिटवीन द कंट्रीज, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रैवल कर सकता है या बेचा जा सकता है। फिजिकल कैपिटल सेपरेटेड फ्रॉम इट्स ओनर्स, ओनर से हम इसको अलग कर सकते हैं। फिजिकल कैपिटल इज इट आउटकम ऑफ द कॉन्शियस डिसीजन ऑफ द ओनर एंड इट्स मेनली इकोनॉमिक एंड टेक्निकल प्रोसेस। इट कैन बी फॉल्ट थ्रू द इंस्पेक्ट, आप समझो ये गलत भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है। ह्यूमन कैपिटल इज इनटेंजिबल एंड कैन नॉट बी सोल्ड इन द मार्केट। ह्यूमन कैपिटल को बेच सकता है क्या, मतलब मैंने इंजीनियरिंग कर लिया और इंजीनियरिंग को बेच दूंगा दिमाग से निकाल के, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। डेप्रिशिएशन इन ह्यूमन कैपिटल कैन बी रिड्यूस बाय मेकिंग कंटिन्यूअस इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन। डेप्रिशिएशन मतलब ह्यूमन कैपिटल में जो डेप्रिशिएशन आती है, मतलब ड्यू टू अगेन, मतलब आप समझो दूसरे जो हमारे बन रहे हैं, मतलब 10 इंजीनियर हमने बना लिए और 10 हमको जरूरत है, उसको हम डिप्रेशन में गिनते हैं, मतलब जितनी जरूरत है उतनी है नहीं। तो इसमें हमको क्या करना है, मेकिंग कंटिन्यूअस इन्वेस्टमेंट एजुकेशन हेल्थ में करेंगे तो हमको ज्यादा से ज्यादा इंजीनियर्स मिलते चले जाएंगे। ह्यूमन कैपिटल इज लेस मोबाइल बिटवीन कंट्रीज एज कम्पेयर टू द फिजिकल कैपिटल। फिजिकल कैपिटल से कंपेयर करेंगे तो ये लेस मोबाइल है, एक दूसरे कंट्री में जाके कम ही लोग काम करते हैं। ह्यूमन कैपिटल लाइक स्किल ऑफ अ पर्सन कैन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम इट्स ओन, समझ रहे हो, ये तो मजाक वाली बात है। फॉर्मेशन ऑफ ह्यूमन कैपिटल इज पार्टली अ सोशल प्रोसेस बाय पार्टली अ कॉन्शियस डिसीजन ऑफ द प्रोसेस ऑफ ह्यूमन कैपिटल। ये पार्टली होता है क्योंकि अब एक आदमी डिसीजन लेगा कि उसको कितना इन्वेस्ट करना है कितना नहीं करना है, दैट इज व्हाट। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन इज टू बी डन थ्रू कॉन्शियस पॉलिसी फॉर्मेशन। ये हमको कॉन्शियस पॉलिसी फॉर्मेशन से ही ह्यूमन कैपिटल हम बना सकते हैं, राइट है। उसके बाद ये देख लेना सेपरेशन जो है, डिस्टिंग्विश है, ये आपको पूछा जा सकता है। ह्यूमन कैपिटल क्रिएट्स बोथ प्राइवेट एंड सोशल बेनिफिट्स, ये थोड़ा देख लेना, आपको जब लॉन्ग आंसर कर रहे हो तब आपको ये जरूरत पड़ेगा। नेचर ऑफ बेनिफिट्स फ्रॉम ह्यूमन कैपिटल आर डिफरेंट फ्रॉम दैट ऑफ फिजिकल कैपिटल। ह्यूमन कैपिटल क्या है, ह्यूमन कैपिटल बेनिफिट्स नॉट ओनली द ओनर बट ऑल्सो इट्स सोसाइटी इन जनरल। अब देखो इंजीनियर बनेंगे या आप चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बनोगे, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बनोगे तो अपने लिए तो आप तो ह्यूमन कैपिटल बन ही गए, सोसाइटी को भी सर्व करोगे ना। फॉर एग्जाम्पल एन एजुकेटेड पर्सन कैन इफेक्टिवली टेक पार्ट इन द डेमोक्रेटिक प्रोसेस, कंट्रीब्यूट टू द सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्रेस ऑफ नेशन। सिमिलरली हेल्दी पर्सन प्रिवेंट स्प्रेडिंग ऑफ वॉट कॉन्टेजियस डिजीजेस एंड एपिडेमिक्स बाई मेंटेनिंग पर्सनल हाइजीन एंड सैनिटेशन। तो ह्यूमन कैपिटल क्रिएट्स बोथ प्राइवेट एंड सोशल बेनिफिट्स। आपको ये पूछा जाएगा क्वेश्चन, हाउ कैन अ ह्यूमन कैपिटल कैन कंट्रीब्यूट टू द सोशल प्राइवेट एंड सोशल बेनिफिट्स, देन यू हैव टू राइट दिस ऑल। फिजिकल कैपिटल क्रिएट ओनली प्राइवेट बेनिफिट्स, इट हैपन्स बिकॉज बेनिफिट फ्रॉम अ कैपिटल गुड्स फ्लो टू दोज हु पे द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट। अभी समझो किसी ने ट्रैक्टर खरीदा, वो ओनर को ही बेनिफिट देगा ना किसी को, वैसा आपको ये थोड़ा कंपैरिजन भी यहाँ पे देख लेना है, राइट। कोई डाउट है तो मुझे डेफिनेटली पूछिएगा, क्योंकि वो एक एक चीजें मैं यहाँ आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। ओके, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग, स्टे ब्लेस्ड, स्टे ट्यून्ड। ये आपका पार्ट 1 था, पार्ट 2 बहुत जल्द अपलोड होगी। थैंक यू वेरी मच।